छोटे किसान भाई जो सिर्फ 5 या 10 गाय से डेयरी फार्म स्टार्ट करने के बारे में सोच रहे हैं, उसके दिमाग में सबसे पहले यही आता है कि डेयरी शेड वो किस तरीके से डाले ताकि उसमें कम से कम खर्चा हो और वो जो उसमें पैसे बचे वो उसके गाय और फीड पर वो लगा सके। आज हम आपको बताएंगे कि कम खर्च में आप शेड किस तरीके से बना सकते हैं, आपको किस तरीके से ऐसा आप मैनेजमेंट करें ताकि जो आपका बड़ा शेड होता है वो क्वालिटीज आपके छोटे शेड के अंदर भी आ जाए। चलिए यह वीडियो शुरू करते हैं। अगर आप 10 गायों का डेयरी शेड डालते हैं तो सबसे पहले आपको चीज ध्यान रखनी है कि शेड आपका कम से कम खर्च में आप डालें ताकि जो उसमें आपके पैसे बचे वो आप गाय खरीदने में लगा सके, अच्छी ब्रीड की आप गाय खरीदें। इसमें सबसे पहले जो आपको ध्यान रखना है कि जब भी आप शेड डालते हैं वो आपको टीन का इस्तेमाल उसमें नहीं करना है। आप इसमें जो कंक्रीट की आपकी शेड होती है उसका आप इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आप टीन का इस्तेमाल करते हैं तो सर्दियों में आपकी ठंड नीचे रहेगी और गर्मियों में आपकी टीन बहुत ही ज्यादा गर्म हो जाती है, जिसकी वजह से नीचे आपकी बहुत ही गर्मी हो जाएगी और जो आपका पशु है वह आपका परेशान ही रहेगा। इसलिए आप टीन शेड का इस्तेमाल बिल्कुल भी ना करें। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो आपकी खोरे हैं वो आपकी कंक्रीट की है। अगर आप कंक्रीट की खोरे नहीं डालना चाहते हैं तो जो आपका ड्रम होता है, प्लास्टिक ड्रम, 250 रुपया में आपका एक ड्रम आपका आ जाता है, वो आप ला सकते हैं। अगर 10 गाय आप पालते हैं तो 2500 रुपये में आपकी खोर बन जाती है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि शेड के अंदर आपके पंखे भी लगाए गए हैं। पंखे लगाने का मकसद है कि जो आपका एयर फ्लो है वो आपका होता रहे, सर्कुलेशन एयर की होती रहनी चाहिए, जिसकी वजह से आपका यहाँ पर उमस या आपकी गाय को घुटन महसूस नहीं होगी। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि शेड के पिलर और बीम के लिए यहाँ पर आपका जीआई पाइप यूज किया गया है। जीआई पाइप यूज करने का मकसद यह है कि यह आपका जो शेड है उसे आपका स्टेबल करता है। तेज हवा या आंधी में ये आपका शेड उड़ेगा नहीं, जिसकी वजह से आपको कोई परेशानी नहीं होगी। अगर आपको यह वीडियो पसंद आई है तो आप यह वीडियो लाइक करें, सभी किसान भाइयों तक आप यह वीडियो शेयर करें। अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप ये चैनल पहले सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद। जय हिंद, जय किसान।